हेलो दोस्तों, राधे राधे दोस्तों। आज हमारे पास एक मिक्सी आई है जो कि चल नहीं रही है, तो फटाफट से इसे खोलते हैं और इसे सही करते हैं। कस्टमर बोल रहे थे कि चल नहीं रही है। इसकी पहले मेन वायर चेक करेंगे, कहीं मेन वायर तो बस्ट नहीं है। चलिए सबसे पहले ब्लैक वायर को चेक करते हैं। ब्लैक वायर ठीक है हमारी। रेड वायर को चेक करते हैं। रेड वायर भी हमारी ठीक है। तो फिर मेन लीड को निकालते हैं और देखते हैं अंदर कौन सा वायर इसका बस्ट है, क्या है, क्या कमी है। एक बार फिर ब्लैक वायर को चेक करते हैं। ये दोस्तों हमारी ब्लैक वायर बिल्कुल ओके है। रेड वायर को चेक करते हैं। ये हमारी रेड वायर बेस्ट है। रेड वायर को निकालते हैं फटाफट से। ये रेड वायर को बिल्कुल हटाते हैं यहाँ से। बस निशान है। और जो हमारी ये ग्रीन वायर है उसमें तीसरा तार जो है वही हमारे किसी काम का ना है, उसे भी खत्म करते हैं। अभी ब्लैक एंड रेड वायर को थोड़ा सा छील लेते हैं, जिससे हमारा वायर अच्छे से सोल्ड हो जाए। तो दोस्तों हमने दोनों वायरों को अच्छे से छील लिया है। अभी इन पे दोनों वायरों पे हल्का सा पेस्ट लगाएंगे और आयरन की मदद से दोनों तारों को सोल्ड करेंगे। दोस्तों कुछ लोग कटर का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम कटर नहीं रखते, हम कैंची से ही काम चलाते हैं, क्योंकि इसकी हमारी आदत पड़ गई है। काफ़ी समय से काम करते हुए हो गए। कैंची का ही उपयोग करते हैं हम। हल्का सा दोनों वायरों पर पेस्ट लगाते हैं और फटाफट से ब्लैक वायर को कनेक्ट करते हैं मेन लीड से। वो आयरन की मदद से सोल्ड करते हैं। दोस्तों हमारी ब्लैक वायर सोल्ड हो चुकी है। बहुत ही अच्छे से। बाद में टेपिंग कर देंगे इस पर। दोस्तों वीडियो पूरी देखें, वीडियो को स्किप ना करें, जिससे वीडियो में कुछ थोड़ा समझने को मिले। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे आप लोगों तक हमारी वीडियो पहुंचती रहे। अभी रेड वायर को लगाएंगे। हल्का सा छील लेते हैं ब्लेड की मदद से। थोड़ी वायर पुरानी हो गई है। अभी मेन लीड से रेड वायर को भी कनेक्ट करते हैं। अभी हल्का सा पेस्ट और लगाएंगे इस पे, रेड वायर पे। इसे भी सोल्ड करते हैं।
जो कि कभी हमारी मेन लीड खींचती है तो ये तार टूटे नहीं। ये भी हमारी सोल्ड हो चुकी है वायर। फटाफट से फालतू वायर को काटते हैं इसमें से। देखिए तो कितनी अच्छी तरह से सोल्ड हो गई है हमारी वायर। अभी फालतू वायर को काट देते हैं। अभी दोस्तों मिक्सी को चला के देखते हैं, लेकिन मिक्सी हमारी अभी भी नहीं चल रही है, इसमें और भी दिक्कत है। तो चलिए इसके पुश बटन को और चेक करते हैं। देखिए दोस्तों हमारी मशीन अच्छे से वर्क करना स्टार्ट हो गई है हमारी मिक्सी। इसका पुश बटन हमने चेक किया तो ये भी जला हुआ निकला है। तो इस समय हमारे पास पुश बटन अवेलेबल नहीं है। तो कस्टमर बोल रही थी भाई अभी ठीक कर दो, तो मैंने कि चलो डायरेक्ट कर देते हैं यहाँ से इसे ऑन ऑफ बटन से ऑन ऑफ कर लेना। बोले ठीक है भैया ऐसा ही कर दो, और डायरेक्ट करते हैं इसे और फटाफट से कसते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के बाय बाय, राधे राधे दोस्तों। वाली प्लेयर चल रही क्रिसमस वगैरह भी